हेलो। हाँ बोला। कहाँ हुआ? मार्केट में आइली हो। तनी हमरे खातिर दवाई ले ले या। का भइल? अरे यार, हमके सर्दी जुकाम बुखार हो गईल। अच्छा चल ठीक है, ले लेते दवाई। अच्छा, हेलो हेलो, सुना। हाँ बोलो। खाना का बनाई? कुछ ना रहे तो खाना मत बनिए तू। काहे? नहीं नहीं, खाना मत बनिए। काहे बताइबा? अरे खाना मत बनिए, एमे तू नेटा हटा बात, ओमे चुआ फुआ देवी तो के खाई रे बात।